Very good morning. Yes. So today we are back with the new sound. Okay. I told you we'll be learning new sounds. We'll be learning the TH sound. So till now, what sounds have we learned? Till now, अभी तक हमने कितना साउंड सीखे हैं? डायग्राफ में CH, फिर SH और ट्रायग्राफ TCH. Yes, we have learned CH, which is ch, and this one is sh. नहीं बोलने का, इसको sh बोलोगे, और इसको भी ऐसे ही च. ये कब डालना, ये CH और ये CH मैंने आपको बता दिया है ना? जब भी कोई भी अक्षर जो A to Z है उसका साउंड निकालेगा तब आप TCH डालोगे. जैसे कि मैच, ए मैच, तो ए क्या है, ए साउंड निकाल रहा है तो आप TCH डालोगे. जब भी जो AEIOU वावल्स जो हैं उसका नाम बोलते हैं, हर एक अक्षर का मैं रोज रिपीट करूंगी ताकि आपको कॉन्सेप्ट याद में रहे. हर जो वावल्स होते हैं उनके नाम भी होते हैं और साउंड भी होते हैं. करेक्ट? नाम क्या है? AEIOU ही उनका नाम है. साउंड क्या है? ए, अ, ई, अ, आ. क्या है? वापस रिपीट करो. ए एप्पल, ए एंड, ए एग, ए एलिफेंट, ई इग्लू, ई इंसेक्ट, अ ऑन, अ ऑरेंज, अ umbrella. Okay, so this is how you will remember the name and sound. तो यहाँ पे जब भी उसका साउंड निकालेगा TCH डालोगे, जब भी नाम निकालोगे CH डालोगे. हमने हर एक इसमें एक्सेप्शंस भी देखे थे. करेक्ट? और A to Z का साउंड भी हमने देखा था. मैंने बोला था आज कौन मुझे गाना गा के सुनाएगा. लास्ट में मैं पूछूंगी, जैसे ABCDEFGH गाना गाते हैं वैसे फोनिक साउंड में हमको गाना गाना है. एब ऐसे करके कौन सुनाने वाला है लास्ट में? ओके, चलिए. तो अभी हम आ गए इसको. तो इसका दो साउंड होता है TH का. एक तो हिंदी में जो आप थर्मस वाला थ होता है, दूसरा होता है दवात वाला द. तो इसका दो साउंड निकलता है. अभी ये देखिए फर्स्ट वन, कब कौन सा साउंड निकलता है मैं आपको बाद में समझाऊंगी. जस्ट लेट्स सी नाउ दिस वन. आप बताइए इसमें कौन सा वाला साउंड करता है? ये तो डायग्राफ हुआ. जब भी डबल साउंड, दो अक्षर साथ में मिलके एक साउंड करता है उसको क्या बोलते हैं? डायग्राफ. दो अक्षर हैं इधर, T एंड H, दो लेटर्स हैं, वो दोनों मिलके क्या साउंड, एक साउंड निकालता है तो उसको ही बोलते हैं डायग्राफ. करेक्ट? सो नाउ ये क्या साउंड हुआ? यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैं ये निकालती हूँ द अंडर, धंडर हो जाएगा मैं अगर द साउंड पढ़ूंगी तो यहाँ पे क्या पढ़ रही हूँ? त, त, ये साउंड पढ़ना है. थ, आ, इन, द, अर, अर्थ, थंडर. ये मैंने बताया था. डर, टर, ऐसा नहीं पढ़ने का. मैं जस्ट आपको बता रही हूँ ऐसे पढ़ने का. अर, डर, टर, पर, मर, नर. ऐसे आएगा तो फटाफट पढ़ लीजिएगा ताकि आपको हर एक बात ब्लेंड नहीं करने पड़े. तो ऐसा करना. थ, अ, इन, थंडर, थंडर, ऐसा पढ़ने का. ओके, इज इट क्लियर? यस. लेट्स गो टू द नेक्स्ट. अभी इसका पहले हम ये साउंड सी कवर कर रहे हैं, थ वाला, फिर द वाला कवर करेंगे. अभी देखिए ये भी वापस क्या हुआ? थ, इन, थ, इन, थिन. ये इन हुआ, इन के आगे थ डाल दिया तो थिन हो गया. थिन. ओके, नेक्स्ट. थ, मस, थ, अस. जोड़ना है, जोड़ना है. ऐसे THERMOS, थर्मस ऐसे नहीं पढ़ने का. क्या पढ़ने का, कैसे पढ़ने का? थ, थर्म, थर्म, थर्मोस,
थर्मस ऐसे जोड़ने का। सो ऐसे जोड़ना है, ब्लेंडिंग जो है, ब्लेंडिंग जो जोड़ते हैं वो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। सही तरीके से ब्लेंड करने से सही तरीके से उच्चारण आएंगे, सही तरीके से साउंड निकालोगे तो बराबर ब्लेंड भी कर पाओगे, साथ साथ में होगा। ओके, क्लियर? यस, वेरी गुड। नेक्स्ट, shall we go to the next word? Yes. थ, ऑर्न, थ, ऑर्न, थॉर्न, थॉर्न, थॉर्न माने कांटा जो होता है, थॉर्न, थर्मस, थिन, थंडर। ओके, now let's go to the next. थंब, थ, अम्ब, थंब। ये ब जो लास्ट में आ रहा है उसको एक्चुअली ब नहीं पढ़ना चाहिए, साइलेंट है। आप कैसे पढ़ोगे? थम, थम, थम। जैसे कोम्ब में, कोम्ब में, कोम्ब नहीं बोलना चाहिए, कोम, कोम ऐसे बोलना चाहिए। इसका करेक्ट प्रोनाउंसिएशन कोम है। थम, थम, थम्ब ऐसा नहीं पढ़ने का। ओके, थम, थम, थ, इक, थ, इक। मैंने बोला था जब साथ में सी के आते हैं तो क, दो बार क नहीं पढ़ते हैं, एक ही बार क करके आवाज निकालोगे, क। ये भी मैं आपको सिखाऊंगी कब सी के आएगा, कब क आएगा और कब सिर्फ क आएगा। कौन सा क कब डालने का स्पेलिंग में मैं सिखाऊंगी आपको बाद में। हो गया? थिक, थिक, थ, इ, इंक। देखिए यहाँ पे सिर्फ एक कॉन्सोनेंट बदला है, बाकी सब सेम स्पेलिंग है। ये क आ गया तो ये तिक हो गया, ये न आ गया तो ये तिंक हो गया। थ, इंक, इंक का स्पेलिंग मालूम है ना आपको? इंक, इंक, इंक के आगे थ डाला तो थिंक हो गया, थिंक, थिंक। ओके, नेक्स्ट। थ, ए, र, म, एल, थ, अ, थ, थर, थर्म, एल, एल, ए एल को एल, एल, थर्म, एल, थर्मल। किस किस को अभी तक जोड़ना नहीं आ रहा है, ऐसे साउंड्स करके जोड़ना नहीं आ रहा है, तो हैंड रेस कीजिए। बाकी लोग, किस किस को आ रहा है, समझ में आ रहा है, और कौन कौन सब ट्राई कर रहा है घर पे? आवाजें कौन निकाल रहे हैं घर में? रोज बैठ के कोई भी वर्ड हो जोड़ जोड़ के कौन पढ़ रहा है, पढ़ने की कोशिश कर रहा है? अगर पढ़ने की कोशिश कर रहे हो तो बहुत सारा डाउट्स आया होगा आपको। ओके, नेक्स्ट जाए हम। सॉरी, थैंक। ओके, एस्ट। अभी सेम स्पेलिंग लिखा हमने, सिर्फ एक ई एस टी डाला तो एस्ट, थिक, एस्ट, एस्ट, थिक ऑलरेडी है, थिक एस्ट, थिक एस्ट। एंक, एंक, थैंक, थैंक। यहाँ पे हमने थिन लिखा है, उसी को लेंगे, थ, न, थिन, न, एर, न, एर, थिनर, थिन और नर। मैंने बोला था ना, नर, पर, टर, पढ़ो, तो यहाँ पे देखिए नर आ गया, तो थिनर, थिनर, थिनर। ओके, आथ, इसको फैथ ही बोलते हैं, बहुत लोग प्रोनाउंस करने के टाइम में पाथ, पाथ प्रोनाउंस करते हैं। ये पाथ, एथ, पाथ, वो विच पाथ टू गो, ऐसे ही प्रोनाउंस करते हैं एक्चुअल में। एथ, यहाँ पे देखिए लास्ट में आ रहा है थ साउंड, हाथ, हाथ। ओके,
अल्फा सब साउंड अभी थ ही कर रहा है। थ सब जगह टी एच क्या साउंड कर रहा है यहाँ पे थ। अभी द का भी हम देखेंगे, पहले थ का खत्म कर देते हैं। और एक वर्ड है देखिए, प ये क्या हुआ, प एन पैन हुआ, पैन थ पैंथ प पैंथ पैंथर पैंथर। पैंथर क्या है, जैसे टाइगर चीता जैसे एक अ, जानवर है पैंथर। ग आ द गैदर इकट्ठा होना, हम लोग सब अभी गैदर हुए हैं ना ये जूम मीटिंग में, तो गैदर इकट्ठा हुए हैं, गैदर। अभी बहुत सारे पेन्स यहाँ पड़े हैं, आई से पिक अप द पेन्स भी बोल सकती हूँ, गैदर द पेन्स भी बोल सकती हूँ। गैदर माने सब इकट्ठा कर लो। ओके गैदर। if fifth if fifth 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 okay fifth मौत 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 मौत। ब्राउन कलर में बटरफ्लाई जैसे रहता है वो ही मौत होता है, मौत मौत। क्लॉथ क्लॉथ क्लॉथ। ओके न ऑर्थ न ऑर्थ नॉर्थ। वह वह इड विड विड्थ विड्थ चौड़ाई जो होती है विड्थ विड्थ। वह इड थ विड्थ विड्थ। स्लॉथ स्लॉथ स्लॉथ। क्लियर? So I hope you are able to understand the difference now. Now I will give you the sound वाले words. यहाँ सब आपको क्या है, ज्यादातर जब नॉर्मल वर्ड्स आते हैं तब द का ही साउंड होता है, आई मीन थ का ही साउंड होता है। द जब होता है कब आएगा मैं बताती हूँ आपको। बोर्ड रब करूं मैं, यहाँ पे रख सकती हूँ। अभी हम देखने वाले हैं द साउंड। ओके जब टी एच द साउंड निकालता है, यहाँ पे देखिए ये वर्ड बहुत बार सुना होगा, दैन। जब हम किसी को किसी से कंपेयर करते हैं, ही इज टॉलर देन श्याम, राम इज टॉलर देन श्याम, देन जब इससे उसको कंपेयर करते हैं तो ये हो जाए। यहाँ पे अभी ये थ डाल के देखेंगे, थ आ न, ये क्या हो गया, थैन थैन। इसको थैन पढ़ते हैं क्या, नहीं, क्या पढ़ते हैं हम, द ए न, दैन दैन पढ़ते हैं, ठीक है ना। तो दैन, तो यहाँ पे टी एच क्या साउंड निकालता है, द का साउंड निकालता है, दैन। कितने साउंड है यहाँ पर, एक दो तीन, तीन साउंड है। कितने अक्षर हैं, चार अक्षर हैं। दैन दिस दिस दैट करके होता है ना, दिस दैट। तो ऐसे जब देम दिस दैट देम दैन देन ऐसे वर्ड्स को ही हमको यहाँ पे द का साउंड करता है। ये देम हुआ, ये देन हुआ, दैट। ओके सो ये जो है आप अभी डालना सीख गए होंगे अभी तक। जब भी डायग्राफ या ट्रायग्राफ आओगे एक वी डालोगे, जब सिंगल साउंड से एक डॉट डालोगे, ठीक है ना। इज इट क्लियर?
So you understood where it will come the sound and the sound. जब ऐसे words जो होते हैं than, this, them, then, that, वहां पे सब आपको the sound निकालता है th। मगर ऐसे words में जहाँ end हो रहे हैं और यहाँ पे बीच में भी आ रहे हैं, तो आप दोनों ट्राई करके पढ़ सकते हो। तो अभी जैसे मैंने यहाँ पे किया ना, इसको देखिए, मैंने थ करके किया, थ एन थैन आ रहा है, तो नहीं, थैन थोड़ा ही होगा। तो हमने आपको तो ट्राई करो कि ये द को ट्राई करो, द एन दैन। क्लियर? अभी जैसे मैं यहाँ पे द डाल के ट्राई करती हूँ, देखिए, म औद, मौद, मौध करके आ रहा है, तो मुझे नहीं, मौद मैंने कुछ सुना नहीं है, तो मुझे मालूम है इसको बटरफ्लाई के जैसे ब्राउन कलर में एक रहता है बटरफ्लाई, तितली जो होती है, तो वो उसको मौत, त, त, तो मौत, मौत। क्लियर? क्लियर अप द बोर्ड? Now, who can make sentence? We will learn a few sight words. Then I want you all to make the sentence. मैंने बोला लास्ट टाइम, आपको बोला था बुक के पीछे आप साइट वर्ड्स लिख के रखो ताकि आपको कंटिन्यूएशन रहेगा। तो लास्ट टाइम कौन से साइट वर्ड पढ़े थे हमने? कौन से साइट ट्रिकी वर्ड्स पढ़े थे हमने? उनको साइट वर्ड्स भी बोल सकते हो, ट्रिकी वर्ड्स भी बोल सकते हो। साइट वर्ड्स क्यों बोलते हैं? क्योंकि हर बार, बहुत बार हमारे सेंटेंस में आते हैं, तो उनको भी साइट वर्ड्स बोलते हैं। तो क्या क्या ट्रिकी वर्ड्स पे लास्ट क्लास में पढ़ा था? क्या पढ़ा था? ही, शी, और द, और आई, और क्या पढ़ा था? मी करके पढ़ा था। ये सब लास्ट क्लास में हम पढ़ चुके हैं। तो उसी बुक के पीछे कंटिन्यू नंबर 6 करके लिखिए। 5 ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं, तो नंबर 6 पे आप लिखोगे यू, नंबर 7 पे योर, नंबर 8 पे आर, नंबर 9 पे आप लिखोगे टू, नंबर 10 पे वी, 11 देयर, नंबर 12 हियर। ये सब साइड वर्ड्स भी बोल सकते हैं, ट्रिकी वर्ड्स भी बोल सकते हैं। इसको हम साउंड करके देखिए, अभी साउंड करके मैं पढ़ने की कोशिश करती हूँ इसको। नहीं आ रहा है। ये देखिए, इतना छोटा वर्ड है, ट आ, ट आ, ट आ रहा है, मगर इसको क्या पढ़ने का? ट, TO2, या ऐसे भी पढ़ सकते हो। इसका साउंड मालूम है आपको? ट, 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 ट मालूम है। इसका ओ पढ़िए, ट, टी ओ ऐसे। सो ट, ऊ, टू, ऊ, यहाँ पे ओ ऊ साउंड कर रहा है। आपको ऐसे याद रखना है, या याद रखिए, या तो फिर पूरा स्पेलिंग पढ़ लीजिए। इसलिए हम ऐसे वर्ड्स को ट्रिकी वर्ड्स बोलते हैं, इनको स्पेलिंग करके ही पढ़ो बोलते हैं। एच ही, एस एच ही, शी, टी एच ही, द, आई। जैसे हम बाकी वर्ड्स, जैसे हम इतने अभी जो डायग्राफ के वर्ड्स लिखे, सब वर्ड्स को हम मेमोराइज नहीं कर सकते हैं ना कभी कभी। तो इसीलिए इजी बनाने के लिए साउंड करके आप लिख सकते हो, पढ़ सकते हो। ये थोड़े बहुत वर्ड्स जो है सिर्फ आप बाय हार्ट कीजिए। बाय हार्ट जो है रट्टा लगाना बोलने का है। ओके। सो यहाँ पे अभी हमने कुल मिला के कितने ट्रिकी वर्ड सीखे हैं? 12 ट्रिकी वर्ड सीखे हैं। क्लियर? जो पिछली क्लास में नहीं आए उनके लिए भी मैं रिवाइज करती रहती हूँ। तो ठीक है, अभी इस ये सब मिला के हम सेंटेंस लिखेंगे। ठीक है, चलिए अभी सेंटेंस लिखेंगे। आप जल्दी जल्दी इंग्लिश पढ़ना सीख जाओगे ऐसे धीरे धीरे रूल्स पढ़ के, तो फिर मैं आपको बहुत सारे क्या बोले, बैंक के पेपर्स, इंश्योरेंस पेपर सब भी पढ़ा सकती हूँ। मगर आपको पढ़ने में ही दिक्कत हो रही है, तो मैं कैसे आगे बढ़ूं, है ना? तो जल्दी जल्दी आप भी कोशिश कीजिए, रोज बैठ के आधा घंटा जो भी मैंने सिखाया उसको, साउंड्स को प्रैक्टिस कीजिए, और वो वर्ड्स को जोड़ जोड़ के पढ़िएगा। प्लीज प्रैक्टिस। प्रैक्टिस इज द की फॉर सक्सेस एनीथिंग। ओके, जस्ट अटेंडिंग द क्लास फॉर हाफ एन आवर विल नॉट डू एनी गुड। क्लियर? यू ऑल नीड टू प्रैक्टिस एवरी डे। 15 मिनट भी ठीक है, ओके, 15 मिनट्स ऑल्सो डू प्रैक्टिस। ओके, सो
शैल वी गो टू द फैमिली ट्री एंड सेंटेंस अगली क्लास में करें? अच्छा, 2-3 सेंटेंस तो कर लेते हैं, फिर बाद में फैमिली ट्री का लास्ट टाइम सिखाया था उसका भी हम रिकैप करेंगे। तो यहाँ पर तो पहला सेंटेंस मैं लिखती हूँ यहाँ पे, आप लोग ही पहला पढ़ना है, मैं सिर्फ सेंटेंस लिखने वाली हूँ, इसको जोड़ जोड़ के आप पढ़ोगे। अभी जो भी वर्ड्स हमने टीएच के सीखे हैं उसका ही मैं लिख रही हूँ यहाँ पे। स्टार्टिंग में कैपिटल शुरू करोगे, एंडिंग में हमेशा फुल स्टॉप डालोगे। सेंटेंस का क्या रूल है? कैपिटल से शुरू करना है और फुल स्टॉप डालना है। ओके, पढ़ लिया? किसको सब कौन सा अक्षर पढ़ने में मुश्किल हो रहा है बताइए? सब पढ़ पा रहे हो जोड़ के? क्योंकि ये सब साउंड मैंने सिखाया है आपको। कितने लोग पढ़ पा रहे, नहीं पढ़ पा रहे हैं? तो बताइए, नहीं पढ़ पा रही हूँ करके। कौन से अक्षर में मुश्किल हो रही है बताइए? कोई भी ऐसा नहीं पढ़ेगा HIS करके, सब लोग साउंड बोल के पढ़ोगे। सब पढ़ पा रहे हैं, किसी ने कुछ कमेंट नहीं किया तो मैं मान लेती हूँ कि सब पढ़ पा रहे हैं। अभी मैं जोड़ के पढ़ के बताती हूँ। ओके, यहाँ पे थ ऑर्न, थॉर्न, थॉर्न, प र इ क एड प र इ क प्रिक, प र इ क प्र इ क ट्रिक, ट्रिक एड, एड मैंने सिखाया था, ईडी आया तो एड, प र प्रिक, प्रिक ड, प्रिकड। देखिए कैसे जोड़ा मैंने। फिर ह इस, हिस, हिस, थ अम्ब, थ अम्ब, तम्ब, ब नहीं बोलना है इस, मगर मैं साउंड आपको दिखाने के लिए बोल रहे हैं, मगर आप ये थम्ब कोम जब आ रहा है ब नहीं बोलोगे, क्या बोलोगे? थम, थम। तो इसका सेंटेंस का क्या मीनिंग है? एक कांटे ने उसके थम अंगूठे को चुबा, यानी कि काटा, काटा लग गया उसको, ऐसा प्रिक यानी कि चुभने का, काटा चुभता है ना उसको। ओके, तो ये जो सेंटेंस अभी अचानक आपके सामने आ गए तो वो मुझे पढ़ना नहीं आता है करके आपको डरने की बात नहीं है। ऐसे साउंड कर करके धीरे धीरे बोलोगे तो कोई भी अनजान सेंटेंस भी आपके सामने आ जाएगा, तो आप जोड़ के पढ़ पाओगे। लेट्स गो टू द नेक्स्ट। अब ये क्या है, क्यों अंडरलाइन किया मैंने? क्योंकि ये साइट वर्ड है। ओके, यहाँ ट्रिकी वर्ड है ही। फुल स्टॉप डाल दिया, कैपिटल में शुरू कर दिया। यहाँ पे क्या, कौन कितने ट्रिकी वर्ड है? यहाँ पे यू जो है आज सीखा हमने, तो अंडरलाइन करोगे, इसको जोड़ के नहीं पढ़ पाओगे, इसको जोड़ के नहीं पढ़ पाओगे, बाकी सबको जोड़ के पढ़ पाओगे। यहाँ पे क्या है, क्या साउंड कर रहा है? ये थ का साउंड कर रहा है। यहाँ पे क्या साउंड कर रहा है? द का साउंड कर रहा है। ओके, ही इस थ इनर, थिनर, द एन दैन यू, he is thinner than you. Clear? Very good. Okay, यहाँ पे ये दो एन आ रहा है, साथ में पढ़ोगे thinner than you। ये अभी ये भी आपको आज एक इंफॉर्मेशन दे देती हूँ। यहाँ पे thin, thinner, thinnest, किसको मालूम है कब कौन सा डालना है? किसको मालूम है ये कब कौन सा डालना है? तो बहुत आसान तरीके से मैं बताती हूँ। जब आप किसी एक व्यक्ति, मान लीजिए मैं राम की बात कर रही हूँ, राम पतला है, राम इज थिन, तो क्या बोलेंगे? राम इज थिन। सिर्फ मैं एक आदमी के बारे में या एक आदमी, औरत या किसी एक व्यक्ति के बारे में बात कर रही हूँ, तो मैं बोलूंगी राम इज। जब राम की तुलना मैं श्याम के साथ कर रही हूँ, दो लोग की तुलना कर रही हूँ, तब आप ER डालोगे। राम इज थिनर देन श्याम। यहाँ पे देखिए, राम इज थिनर देन श्याम। यहाँ पे देखिए, ही इज थिनर देन यू, दो लोग की तुलना किया है मैंने। ही
वो जो लड़का है वो आपसे पतला है, तो मैंने दो लोग की तुलना की है, इसलिए यहाँ पे मैंने ER डाला है। और कब आप EST लगोगे, जब एक वो राम को पूरे सपोजिंग बहुत लोग के साथ तुलना कर रहे हो, पूरे ऐसा मान लीजिए पूरे क्लास में राम ही सबसे पतला है, पूरे क्लास में राम ही सबसे पतला है, तब आप बोलोगे राम, यहाँ पे लिख रही हूं, राम इज द थिनेस्ट इन द क्लास। समझ में आया? क्लियर? राम इज द थिनेस्ट इन द क्लास। समझ में आ रहा है थिननेस का स्पेलिंग, या और एक बार नीटली लिखूं? थिनेस्ट। ओके, क्लियर? अभी मालूम है, कोई भी वर्ड हो, टॉल, टॉलर, टॉलेस्ट, कोई भी आपको डिस्क्राइबिंग वर्ड जो हो, आप जब दो लोग की तुलना कर रहे हो तो ER डालोगे, जब क्या बोले बहुत लोग के साथ कंपेयर कर रहे हो तो EST डालोगे। और यहाँ पे द जरूर डालना है, द थिनेस्ट, द टॉलर, द शॉर्टेस्ट, और यहाँ पर दैन डालना जरूरी है वो सेंटेंस में। ये दोनों चीजें याद रखनी है आपको। क्लियर? तो ऐसे डायग्राम करके आप पढ़ोगे तो आपको याद आ जाएगा, राम जो है थिन है, एक लड़का के बारे में बात करें तो हम थिन, टॉल, शॉर्ट, ऐसे जो डिस्क्राइबिंग वर्ड होते हैं ना, तो उसको ही ऐसे बोलोगे। अभी ये अचानक ये वर्ड आया तो मैंने सोचा चलो ये भी सिखा लेती हूँ। तो आउट ऑफ टॉपिक है, फिर भी आपको काम आएगा, इसलिए मैंने सिखाया है, लिख लीजिए। ठीक है, तो ये सब भी आपको ग्रामर में ऐसे कब कौन सा डाल के बात करना है आपको आ जाएगा। क्लियर? सो लेट्स, तो आज के लिए इतना ही, दो सेंटेंस हमने पढ़ा है, और सेंटेंस TH का पढ़ेंगे हम लोग। आप भी लिख के आइए TH में वर्ड्स, जो भी मैंने वर्ड्स दिए हैं उस पे ऊपर सेंटेंस बना के फोटो खींच के भेजिए, मुझे ग्रुप में भेजिए। मैं देखती हूँ कितने लोग ने सेंटेंस लिखा है, कोई कोशिश करके नहीं भेज रहा है। लास्ट टाइम आपको बोला था मैंने कि ऐसे चार्ट बना के भेजिए, किसी ने नहीं बनाया, क्यों? होमवर्क नहीं करोगे तो कैसे आप, मैं समझूंगी कि आपने समझ लिया है? बताइए। होमवर्क नहीं करोगे तो मैं कैसे समझू कि आपने समझ लिया है? कि ऐसे चार्ट है ना, आपको बनाना है। देखिए मैंने बताया था कि ये आप हो, ये आपके माता और पिता हैं, ओके, और आपके माता पिता को पेरेंट्स करके बोलते हैं। आपके मदर के मदर और फादर, यहाँ पे एक्चुअली मदर फादर आना चाहिए, मगर आपके लिए क्या बने, वो ग्रैंड मदर और ग्रैंड फादर बने, तो इनको क्या बोलते हैं? ग्रैंड पेरेंट्स। और कौन से ग्रैंड पेरेंट्स? मदर के मदर है तो मेटर्नल ग्रैंड पेरेंट्स, और फादर के पैटर्नल ग्रैंड पेरेंट्स। ओके, देन ओके, यहाँ पे फिर इनके जो माता पिता हैं वो परनानी, परदादा ऐसे करके बताते हो, तो इंग्लिश में क्या बोलते हैं? ग्रेट ग्रैंड पेरेंट्स। क्या बोलते हैं? ग्रेट, इसलिए मैंने यहाँ GGP लिखा है, ग्रेट ग्रैंड पेरेंट्स, शॉर्ट फॉर्म में लिखा है, जगह नहीं है करके। यहाँ पे GGM क्यों लिखा है? ग्रेट ग्रैंड मदर, ये ही जो लिखा है। ओके, क्लियर? और इनके जो हैं, इनके जो हैं वही हम आपके पूर्वज हैं, एंसेस्टर्स। तो ऐसे आप लोग चार्ट बनाने का मैंने बोला था, यहाँ पे मैंने सेम ही आएगा, ये मैटर्नल है, ये पैटर्नल है, आपको दिख रहा है? तो ऐसे चार्ट आप हिंदी में ऐसे लिख के, परदादी, परनाना, ऐसे नानी, नाना, हिंदी में नाना नानी सब है। अगली कक्षा में ये बना के आइए तो ये नीटली समझ में आ जाएगा। तो इनके जो ये हैं आपके मामा मामी, आपके क्या लगते हैं इंग्लिश में, वो सब हम पढ़ेंगे। ये रिवीजन के लिए मैंने आपको चार्ट दिखा दिया, ऐसे चार्ट्स बनाइए। ये आपने, सर ने आपको बना के कंप्यूटर में भी बनाना है तो बना के भेजिए मुझे। ये जो कंप्यूटर सीख रहे हैं ना आप लोग ने, तो इसमें भी फ्लो चार्ट बना सकते हैं, तो उसमें भी बना के मुझे भेजिए। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। जय विद्या शक्ति, जय भारत, जय हिंद।